आँखों से क्यों आंसू छलक जाते हैं, तन्हाइयों में क्यों गम याद आते हैं। आंसू पोंछकर कोई ये तो बता दे हमें, रुलाने वाले ही अक्सर क्यों याद आते हैं। ए बेवफा तेरी बेवफाई में दिल बेकरार ना करूं, अगर तू कह दे तो तेरा इंतज़ार ही ना करूं। तू बेवफा है तो कुछ इस कदर बेवफाई कर कि तेरे बाद मैं किसी से प्यार ही ना करूं।